हार कर भी जो मुस्कुराता है वही तो असली विजेता कहलाता है। सपनों को सच करने का इरादा कर, हर मुश्किल से लड़ने का तू वादा कर। रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाएंगे, बस मेहनत और इरादे को पहचान लो। हौसला रख, मंजिल जरूर मिलेगी, अंधेरों के बाद एक सुबह जरूर खिलेगी। खुद पर यकीन रख, मेहनत रंग लाएगी, तेरी हर कोशिश तुझे जीत दिलाएगी। गिरने का डर छोड़ दे, उड़ान भरना सीख ले, सपनों को पूरा करने की आग दिल में रख ले। हार के घबराना छोड़ दे, हर कोशिश तुझे तजुर्बा देगी। सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके हौसले बुलंद होते हैं। सफलता का राज छुपा है मेहनत में, हार मानने वालों के लिए कुछ नहीं है किस्मत में। मंजिल उन्हीं को मिलती है जो रास्ते से नहीं डरते हैं। रुकावटें तो आती हैं सफलता की राहों में, मगर जो डटकर चलते हैं वही मुकाम पाते हैं। सपनों को पंख देना है तो मेहनत का जोर लगा, हर मुश्किल से लड़कर अपनी किस्मत खुद बना। हार कर जो भी मुस्कुराता है वही तो असली विजेता कहलाता है। जिंदगी को आसान नहीं, खुद को मजबूत बनाओ, हर हालात में आगे बढ़ने का हौसला दिखाओ। जीत और हार तो सब सोच का खेल है, जो मान ले वो हार और जो ठान ले वही असली खिलाड़ी है। जिंदगी में अगर कुछ बड़ा करना है तो डर से नहीं, दिल से करना है। हर रात के बाद सवेरा आता है, सपनों को पूरा करने का वक्त फिर से आता है। जो हार के डर से कोशिश नहीं करते वो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। जो हार के डर से कोशिश नहीं करते वो जिंदगी में आगे बढ़ नहीं पाते हैं। हर कदम पर नई चुनौती मिलेगी, लेकिन हर मुश्किल में सफलता छुपी होगी। अपनी मंजिल खुद बने तो जग छूटे, सन्यासी बने तो छूटे तन, महाकाल से प्रेम हो जाए तो छूटे आत्मा के सब बंधन। इस बुरी दुनिया में बाबा तेरी बेटी तेरी राह पर चलेगी, उस राह पर कोई मिले या न मिले तेरी बेटी जरूर मिलेगी। एक अरसा हुआ सांसों को थामे हुए, तेरी एक दस्तक के इंतजार में महादेव। कुछ रिश्ते भगवान खुद खराब करते हैं ताकि हमारी जिंदगी खराब न हो। हर हर महादेव। जो इंसान दूसरों का दिल दुखाए वह कैसा शिव भक्त कहलाए। जय महाकाल। माया को चाहने वाला बिखर जाता है और महाकाल को चाहने वाला निखर जाता है। तेरा दर हो मेरा सर हो, महादेव ये मोहब्बत यूं ही उम्र भर हो। जय भोलेनाथ, जय महाकाल। करनी है महाकाल से गुजारिश, आपकी भक्ति के बिना कोई बंदगी ना मिले। हर जन्म में मिले आप जैसा गुरु, या फिर ये जिंदगी ही ना मिले। भगवान कहते हैं दिल खोलकर सांस लो, अंदर ही अंदर घुटने की कोशिश मत करो। कुछ बातें मुझ पर छोड़ दो, सब कुछ खुद सुलझाने की कोशिश मत करो। जब सारथी महादेव हो तो रास्ते का डर नहीं, और उम्मीद महादेव से हो तो टूटने का भय नहीं। तुम बिन ना साथ है किसी का, ना सहारा है कोई, ना हम है किसी के और ना हमारा है कोई। शिव सदा सहाय तेरे। महादेव अजीब है तेरी दुनिया के लोग, जिसको जितनी ही इज्जत दो वह उतना ही दुख देता है। शिव की भक्ति में है वो शक्ति जो हर बंधन को तोड़ देती है। उनकी कृपा से ही मिलती है हर खुशी जो हमें जोड़ देती है। हार कर भी जो मुस्कुराता है वही तो असली विजेता कहलाता है। सपनों को सच करने का इरादा कर, हर मुश्किल से लड़ने का तू वादा कर। रास्ते खुद ब खुद आसान हो जाएंगे, बस मेहनत और इरादे को पहचान लो। हौसला रख, मंजिल जरूर मिलेगी, अंधेरों के बाद एक सुबह जरूर खिलेगी। खुद पर यकीन रख, मेहनत रंग लाएगी, तेरी हर कोशिश तुझे जीत दिलाएगी। गिरने का डर छोड़ दे, उड़ान भरना सीख ले, सपनों को पूरा करने की आग दिल में रख ले। हार के घबराना छोड़ दे, हर कोशिश तुझे तजुर्बा देगी। सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके हौसले बुलंद होते हैं। सफलता का राज छुपा है मेहनत में, हार मानने वालों के लिए कुछ नहीं है किस्मत में।
मंजिल उन्हीं को मिलती है जो रास्ते से नहीं डरते हैं। रुकावटें तो आती हैं सफलता की राहों में, मगर जो डटकर चलते हैं वही मुकाम पाते हैं। सपनों को पंख देना है तो मेहनत का जोर लगा, हर मुश्किल से लड़कर अपनी किस्मत खुद बना। हार कर जो भी मुस्कुराता है वही तो असली विजेता कहलाता है। जिंदगी को आसान नहीं, खुद को मजबूत बनाओ, हर हालात में आगे बढ़ने का हौसला दिखाओ। जीत और हार तो सब सोच का खेल है, जो मान ले वो हार और जो ठान ले वही असली खिलाड़ी है। जिंदगी में अगर कुछ बड़ा करना है तो डर से नहीं दिल से करना है। हर रात के बाद सवेरा आता है, सपनों को पूरा करने का वक्त फिर से आता है। जो हार के डर से कोशिश नहीं करते वो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। जो हार के डर से कोशिश नहीं करते वो जिंदगी में आगे बढ़ नहीं पाते हैं। हर कदम पर नई चुनौती मिलेगी, लेकिन हर मुश्किल में सफलता छुपी होगी। अपनी मंजिल खुद। बार के दिन आटे की गोलियां मछलियों को खिलाने से धन प्राप्ति के साथ साथ सभी मनोकामनाएं भी पूरी हो सकती हैं। जिनके रोम रोम में शिव है वही विष पिया करते हैं। जमाना उन्हें क्या कहेगा जो श्रृंगार ही अंगार से क्या करते हैं। शिव शंभु शव हूँ मैं भी शिव बिना, सौ में सौ का वास है। शिव मेरे आराध्य है, मैं हूँ शिव का दास। कृपा है जिनकी मेरे ऊपर, जिंदगी भी उन्हीं का वरदान है। शान से जीना जिसने सिखाया, महादेव उनका नाम है। तुम जिसकी प्रस्तावना हो मैं उसी का उपसंहार हूँ। महादेव मैं बंदूक और डमरू दोनों बजाना जानता हूँ। तय अब दुश्मनों को करना है कि वो कौन सी धुन पर नाचना पसंद करेंगे। महादेव के दरबार में दुनिया बदल जाती है, रहमत से हाथ की लकीर बदल जाती है। लेता है जो भी दिल से महादेव का नाम, एक पल में उसकी तकदीर बदल जाती है। पागल सा बच्चा हूँ पर दिल से सच्चा हूँ, थोड़ा सा आवारा हूँ पर महादेव तेरा ही दीवाना हूँ। कि पागल सा बच्चा हूँ पर दिल से सच्चा हूँ, थोड़ा सा आवारा हूँ पर महादेव तेरा ही दीवाना हूँ। हे शिव शंकर हे भोलेनाथ, जीतेंगे हम हर बाजी, बस देना हर पल मेरा साथ। कोई दौलत का दीवाना, कोई शोहरत का दीवाना, मोम सा मेरा दिल, मैं तो बस महादेव का दीवाना। देवों में ये देव महान, सारे जग का इनको ज्ञान, सब भक्तों रखते ध्यान, मेरा भोला बाबा सबसे महान। दिल तोड़ने वालों का आभारी हूँ, लेकिन जरा संभल कर चलना मेरे दोस्त, क्योंकि मैं महाकाल का पुजारी हूँ। दिखावे की मोहब्बत से दूर रहता हूँ मैं, इसलिए महाकाल के नशे में चूर रहता हूँ मैं। ना पूछो मुझसे मेरी पहचान, मैं तो भस्मधारी हूँ। भस्म से होता जिनका श्रृंगार, मैं उस महादेव का पुजारी हूँ। बैठा है शमशान में वो लिए कपाल, हाथ डमरू त्रिशूल है और जटा विशाल। भैरव गोरख अघोर नागा और पूजे चंडाल। भोले से ज्यादा प्यार न कोई मुझे कर सकता है और ना मैं किसी को कर सकता हूँ। शेरों वाली दहाड़ फिर सुनाने आए हैं, आग उगलने को फिर परवाने आए हैं। रास्ता भी छोड़ दिया स्वयं काल ने, जब देखा उसने महाकाल के दीवाने आए हैं। उसने ही जगत बनाया है, कण कण में वही समाया है। दुख भी सुख सा ही बीतेगा, सर पे जब महादेव भगवान शिव का साया है। मेरे रग रग में भोले सिर्फ नाम तुम्हारा है, आज मैं जो भी हूँ मेरे महादेव एहसान तुम्हारा है। हम महादेव के भक्त हैं जनाब, हर पल मौज में ही रहते हैं। उसने ही जगत बनाया है, कण कण में वही समाया है। दुख भी सुख सा ही बीतेगा, सर पे जब भगवान शिव का साया है। शिव भक्ति किया कर बंधु, जब तेरे कर्म तुझे कठिन परिस्थिति में डालेंगे, तब देखना हर कठिनाइयों से ये मेरे महादेव तुझे निकालेंगे। मेरे नैनों के दर्शन हो, नैनों में इतने चाह देना, मेरे हृदय में वास हो, हृदय में इतना प्रेम देना। मेरे मस्तक में भाव हो, मस्तक में इतना ज्ञान देना। शेरों वाली दहाड़ फिर सुनाने आए हैं,
आग उगलने को फिर परवाने आए हैं। रास्ता भी छोड़ दिया स्वयं काल ने, जब देखा उसने महाकाल के दीवाने आए हैं। कोई कहे शिव शंभु और कोई शंकर कहे, कोई कैलाशपति कहे, कोई कहे भूतनाथ। मैं तो कहूँ सबकी सुनो मेरे बाबा भोलेनाथ। कोई दौलत का दीवाना, कोई शोहरत का दीवाना, दीवाना शीशे सा दिल है मेरा, मैं तो सिर्फ महाकाल का दीवाना। शिव भोले भंडारी है, हर शक्ति रूपधारी है, वो पुरुष है वो नारी है, दुष्टों पर आप बहुत भारी है। अकाल मृत्यु वो मरे जो कर्म करे चंडाल का, काल उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। धन दौलत को चाहने वाला बिखर जाता है और मेरे महादेव को चाहने वाला निखर जाता है। जब भी मैं अपने बुरे हालातों से घबराता हूँ, तब मेरे महाकाल की आवाज़ आती है, घबरा मत मैं तेरे ही साथ हूँ। एक ही चौखट पे सर झुके तो सुकून मिलता है, भटक जाते हैं वो लोग जिनके सैकड़ों रब होते हैं। धन्य हो भोलेनाथ तुम्हारी एक कौड़ी नहीं खजाने में, फिर भी तीनों लोग अपनी बस्ती में बसाकर आप रहे बिराने में। राम तेरा रावण भी तेरा, जीवन तेरा मरण भी तेरा, तांडव है और ध्यान भी तेरा, अज्ञानी का ज्ञान भी तू। ये सृष्टि है महादेव की, यह सृजन उन्होंने किया है। देव दानव मानव सब शिव के हैं, शिव ने ही धारण यह जगत किया है। ना सिकवा कुदरत से न शिकायत अच्छी, महादेव जिस हाल में रखे वही जिंदगी अच्छी। सबसे बड़ा तेरा दरबार है, तू ही सबका पालनहार है सजा दे या माफ़ी, महादेव तू ही हमारी सरकार है। मेरे गुरुवार महाकाल के चरणों में मिलते हैं सभी तीर्थ, और धाम करने का सुख है तेरे हाथ, मेरे महाकाल के हाथ में परिणाम। सभी मुश्किलों को चुटकी में हरा देती हूँ, हर हर महादेव बोलकर जब मैं मुस्कुरा देती हूँ। कृपा जिनकी मेरे ऊपर, तेवर भी उन्हीं का वरदान है। शान से जीना सिखाया जिसने, महाकाल उसका नाम है। दुनिया में किसी भी जगह चले जाओ, पर शमशान जैसी शांति कहीं नहीं। हर हर महादेव। सबसे बड़ा तेरा दरबार है, तू ही सबका पालनहार है। सजा दे या माफ़ी, हे महादेव तू ही तो हमारी सरकार है। जप रे मनवा शिव का नाम, हो जाएगा तेरे सारे काम। सुखमय जीवन हो जाएगा, तुझे मिल जाएंगे चारों धाम। फुर्सत मिले तो इनके चरणों में आकर बैठो, क्योंकि यही हमारी सभी उलझनों के जवाब है। एक प्रेम की तपस्या थी, एक चिंतन के आधार थे। जब पार्वती ने व्रत रखा, तब शिव भी निराहार थे। सारा संसार झुकता है जिनकी शरण में, मेरा प्रणाम है उस महादेव के चरण में। भोले सांस रुक जाए मगर आंखें कभी बंद न हो, मौत आए तो भी तुझे देखने की जिद कभी खत्म न हो। नतमस्तक है आपके आगे शीश भोले, और कहीं न झुकने देना भोलेनाथ। बस दर्शन दे दो, फिर चाहे मेरे प्राण ही हर लेना। महादेव से दुनिया बदल जाती है, रहमत से तकदीर बदल जाती है। जो भी दिल से भोले का नाम जप ले, उसकी तकदीर बदल जाती है। जब दिल को लगती है न, तभी दिल महादेव से लगता है। वो ही अमर है और प्रत्येक मृत्यु में वो ही मरते भी हैं। महापर्वत है वो और सक्षम तृष्ण भी वही है। बंधन है वो और मुक्ति भी वही है। आंख बंद करके मैं इंतजार करता हूँ, महाकाल में आपसे हद से ज़्यादा प्यार करता हूँ। गांजे में गंगा बसी, चिलम में चार धाम, कंकर में शंकर बसे और जग में महाकाल। नजर पड़ी महाकाल की मुझ पर, तब जाके ये संसार मिला। बड़े ही भाग्यशाली शिव प्रेमी है हम, जो महाकाल का हमें प्यार मिला।
न जाने किस भेष में आकर काम मेरा कर जाता है। मैं जो भी मांगू मेरा महादेव मुझको चुपके से दे जाता है। कोई दौलत का दीवाना, कोई शोहरत का दीवाना, शीशी सा मेरा दिल, मैं तो सिर्फ महादेव का दीवाना। शिव से ही नी जैसी जोड़ी महाकाल हमारी भी बना देना। उम्र भर साथ रहे हम दोनों, कुछ ऐसा आशीर्वाद देना। रिश्ता जताया नहीं जाता, निभाया जाता है, फिर वो चाहे दूर का हो या हो पास का। सच्चे प्यार में यह कहानी मशहूर हो गई, जब महलों की रानी शमशान वासी की दीवानी हो गई। उम्र और रंग से कोई लेना देना नहीं होता, जहाँ विचार मिलते हैं वही सच्चा प्रेम होता है। नाराजगी बहुत नाजुक होती है, प्यार का स्पर्श मिलते ही देर हो जाती है। प्रेम इस तरह किया जाए कि प्रेम शब्द का कभी जिक्र ही ना हो। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। सबसे बड़ा तेरा दरबार है, तू ही सबका पालनहार है। सजा दे या दे माफी, तू ही तो हमारी सरकार है। नमस्कार दोस्तों, वह भोले भंडारी जो सभी भक्तों के लिए वंदनीय है। वह अपने भक्तों में कभी भी भेदभाव नहीं करते। भक्त के थोड़ी सी प्रार्थना करने से ही वो खुश हो जाते हैं और अन्य देवी देवताओं की तरह से देर से नहीं बल्कि बहुत ही शीघ्र कृपा बरसाने लगते हैं। आज हम उन्हीं भोलेनाथ की वंदना करेंगे। भोले को भक्तों के पास कभी अनिष्ट कारक तत्व नहीं आ सकते हैं और वह भूत भविष्य और वर्तमान से परे हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे भोले भंडारी और महादानी के भक्त सदैव भयमुक्त रहते हैं। दोस्तों, भारत में शिव शंकर के 12 ज्योतिर्लिंग को विशेष महत्व प्रदान किया गया है। इन स्वरूपों को द्वादश ज्योतिर्लिंग के नाम से भी जाना जाता है। वहां पहुंचकर भक्त अपने सभी पापों से मुक्त हो जाता है और भोले की कृपा पाकर अपने जीवन को सफल बनाता है। अकाल मृत्यु वो मरे जो कर्म करे चंडाल का, काल उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। जो शिव का भक्त होता है वह फिर भय से मुक्त हो जाता है। अकाल मृत्यु उसके निकट नहीं आ पाती है और वह भव बाधा से पार हो जाता है। किसी भी प्रकार का संकट उसके समीप आने से पूर्व ही नष्ट हो जाता है। मैंने आपका नाम लेकर ही सारे काम किए हैं महादेव, और लोग समझते हैं कि बंदा किस्मत वाला है। उन्हें कौन समझाएगा जिस पर महादेव का हाथ हो वो असफल कैसे हो जाए। भोले बाबा की पूजा बहुत ही सरल है, जो करे जो पावे धन बुद्धि और बल। दोस्तों, भोले बाबा की पूजा विधि बहुत ही सरल है और वह एक लोटा जल और भांग धतूरे से ही प्रसन्न हो जाते हैं, जबकि अन्य देवी देवताओं की पूजा बहुत ही जटिल है। भोले बाबा वरदानी है, वह भक्तों के आह्वान पर तत्काल ही उपस्थित हो जाते हैं। कर्ता करे न कर सके, शिव करे सो होए, तीन लोक नो खंड में महाकाल से बड़ा न कोई। सृष्टि के कर्ता धर्ता स्वयं शिव शंकर है। कर्ता के चाहने मात्र से किसी कार्य को कर पाना संभव नहीं है। जब तक शिव न चाहे वह तीनों लोक और 9 ग्रहों पर अपना आधिपत्य रखते हैं। ऐसे महाकाल शिव शंकर से बड़ा और कोई नहीं हो सकता है। सबसे बड़ा तेरा दरबार है, तू ही सबका पालनहार है। सजा दे या माफी, तू ही तो हमारी सरकार है। शिव से बड़ा कोई भी दरबार नहीं है। शिव भक्त सदैव अपने आराध्य को मानने के लिए तत्पर रहते हैं। इनकी कृपा मात्र से ही सब बाधाएं टल जाती हैं। जीवन में सुख दुख, लाभ हानि, क्षमा दंड सब भोले की शक्ति से कार्य करते हैं। भोले ही रचयिता है और भोले ही विध्वंस है। भोले माता, भोले पिता, भोले ही है दुखहर्ता। मात पिता के रूप में हो तुम अर्धनारीश्वर। भगवान शिव का एक रूप है जिसे अर्धनारीश्वर कहा गया है। उनके इस स्वरूप से भक्तों को माँ और पिता दोनों के ही सुख और प्यार प्राप्त हो जाते हैं।
जो भोले के इस रूप की पूजा करता है वह सांसारिक सुख को प्राप्त कर जाता है। ना मिले वह महलों में, ना मिले दरबार में, खोजना है तो खोजो इन्हें हर प्राणी के श्वास में। भोले बाबा कण कण में व्याप्त हैं, उनको ढूंढने के लिए कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। वह महलों की चार दीवारियों में नहीं मिलते, यह किसी बड़े दरबार में भी नहीं मिलते। वह तो सभी प्राणियों के भीतर निवास करते हैं और उन्हें अपने प्राणियों की सेवा कर भोले की सेवा संभव है। इतने सरल कहा है भोले के रिश्ते, सैकड़ों जन्म की तपस्या से सती ने शिव को पाया। भगवान शिव वैसे तो अपने भक्तों पर तत्काल ही प्रसन्न हो जाते हैं, किंतु वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त करने के लिए, शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए सैकड़ों जन्म और अनंत काल तक तपस्या करनी होती है। तब जाकर भगवान शिव का आसन प्राप्त होता है। तुम ही हो आदि, तुम ही अनंत, सृष्टि के पालन रूप में तुम ही हो भगवंत। शिव ही आदि है और शिव ही अनंत है, इसका कोई और छोर नहीं है। यहाँ प्राणी जन्म लेता है और फिर वापस शिव के शरण में चला जाता है। ऐसे सृष्टि करता पालनहार है शिव शंकर, जो सभी के आराध्य भगवान है। मस्तक चंद्रमा जिसके, जटा से गंगा प्रकट भई, पुण्य फल मिले सबको जो शिव पर जल चढ़ाए। भगवान शिव शंकर के मस्तक पर चंद्रमा विराजमान रहते हैं, जो शीतलता प्रदान करते हैं। उनकी जटा से गंगा उत्पन्न हुई है, जिससे प्राणियों की प्यास बुझती है। ऐसे शिव शंकर का जलाभिषेक करने मात्र से ही भक्तों को पुण्य की प्राप्ति होती है। किस्मत लिखने वाले को भगवान कहते हैं, जो किस्मत बदल दे उसे भोलेनाथ कहते हैं। भोलेनाथ प्रसन्न होने पर तत्काल ही आशीर्वाद दे देते हैं। वह भूत भविष्य को पीछे छोड़कर अपने भक्तों का कल्याण सर्वदा देखते हैं। जो प्राणियों के भाग्य का लेखा मिटा दे और उसे बदल दे, उसे भोलेनाथ कहते हैं। यह कार्य भोलेनाथ के अलावा कोई और देवता नहीं कर सकता। उम्मीद बड़ी है, टूटी है कश्ती, बाबा पार लगा दे मेरी कश्ती। भगवान शिव के प्रति जो दृढ़ आस्था रखता है, उसके जीवन में कैसी भी स्थिति हो, वह प्रभु की कृपा पाते ही दुखों से मुक्त हो जाता है। उसके जीवन की नैया पार लग जाती है। मत कर सागर देव अमृत पिलाए, शिव का प्याला सर माथे लगाए। समुंदर मंथन में अनेकों अनेकों अद्भुत वस्तुएं निकली। अमृत का पान जहाँ देवताओं को कराया, वही हलाहल विष को स्वयं अपने कंठ में धारण कर लिया। जगत का कल्याण करने की प्रतिबद्धता भगवान शिव को ही दिखती है। मुसीबतों का हो चाहे लाख पहाड़, दूर हो जाए दुख हजार, सच्चे दिल से जो लगाए बाबा की जय जयकार। व्यक्तिगत जीवन में चाहे लाखों दुखों का पहाड़ हो, चाहे हजारों प्रकार के कष्ट हो, केवल शिव का नाम लेके उनकी जय जयकार लगाने से वह सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और व्यक्ति को परम आनंद और सुख की प्राप्ति होती है। ना चाहूँ सुख महलों का, ना कोई वैभव मांगू, दे दे बाबा जगह थोड़ी सी, मैं भी अपने जीवन संवारूं। जो भक्त शिव के प्रति अपनी आस्था रखता है, वह महलों का सुख नहीं चाहता, वह वैभव नहीं चाहता, अपना नाम नहीं चाहता, वह केवल बाबा के चरणों में थोड़ा सा स्थान चाहता है, उनकी दया का पात्र होना चाहता है। जो प्राणी सत्य के मार्ग को अपनाता है, वह अंत में मुझको प्राप्त करता है। शिव की शक्ति और उनका आशीर्वाद उस व्यक्ति को ही प्राप्त होता है जो अपने जीवन में सत्य को अपनाता है, प्राणियों के प्रति दया भाव रखता है और जन कल्याण की भावना से कार्य करता है। जहाँ प्रेम वहाँ भक्ति है, जहाँ मेरे महाकाल वही शक्ति। मुस्कुरा देता हूँ मैं जब लोग धोखा देते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे से जानता हूँ मैं कि साथ तो सिर्फ महादेव ही देते हैं। जो हो रहा है होने दो, भोले ने तुम्हारी सोच से बेहतर तुम्हारे लिए सोच रखा है।
भोलेनाथ के भक्त हैं इसलिए भोले बने फिरते हैं, याद रख उसका दूसरा नाम महाकाल भी है। करूँ क्यों फिक्र की मौत के बाद जगह कहाँ मिलेगी, जहाँ होगी मेरे महादेव की महफिल मेरी रूह वहाँ मिलेगी। कृपा जिनकी मेरे ऊपर तेवर भी उन्हीं का वरदान है, शान से जीना सिखाया जिसने महाकाल उसका नाम है। किसी का भला न हो सके तो बुरा भी मत करो, क्यों